जब आप अपनी उंगली के जोड़ को चटकाते हैं, तो जोड़ के बीच की जगह फैल जाती है, जिससे दबाव कम हो जाता है और गैस के बुलबुले बनते हैं, जो अचानक फूटते हैं और चटकने की संतोषजनक आवाज आती है। लेकिन इन बुलबुलों को वापस बनने में लगभग 30 मिनट लगते हैं। इसीलिए एक ही उंगली के जोड़ को लगातार 2 बार चटकाना असंभव है, और अगर आप ज्यादा जोर लगाते हैं तो आप गलत जगह पर दबाव डाल सकते हैं और आपकी उंगली अपनी जगह से हट सकती है।